हेलो फ्रेंड्स, मैं अंजना आपकी रसोई में आपका स्वागत करती हूँ। सर्दी शुरू हो गई है। ऐसे में बाज़ार में आंवले मिलते ही हैं। आंवले में विटामिन सी प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, जो कि हमारी इम्यूनिटी पावर को बढ़ाता है। हम बड़े इसकी बेनिफिट्स अच्छी तरह जानते हैं, इसलिए हम किसी न किसी रूप में आंवले का सेवन करते ही हैं। तो आज हम आंवला पाक बनाएंगे, जिसे आप खट्टी मीठी चटनी भी बोल सकते हैं। इसे बड़ों के साथ साथ बच्चे भी बहुत ही पसंद करते हैं। इसे बनाकर आप 2 महीने तक स्टोर कर सकते हैं। तो बिना देर किए बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने 1 किलो के करीब आंवला लिया है, जिसको मैंने अच्छे से धो लिया है। अब हम इसे प्रेशर कुकर में डालेंगे। आप चाहें तो कुकर के जगह पर पतीला भी ले सकते हैं। अब हम 3 गिलास के करीब पानी डालेंगे। आप देख सकते हैं कि आंवले के ऊपर तक मैंने पानी नहीं डाला है। अब हम ढक्कन लगाकर 2 सीटी आने तक इसे पकाएंगे और गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे। मैंने 2 सीटी लगा लिया है। गैस का फ्लेम मैंने ऑफ़ कर दिया है। अभी ये बहुत गर्म है, इसलिए हम इसे साइड में रखेंगे। जब तक कि ठंडा हो रहा है तब तक हम मसाला रेडी कर लेते हैं। गैस को मैंने ऑन कर दिया है। कढ़ाई गर्म हो रही है। यहाँ मैंने 2 छोटा चम्मच के करीब सौंफ लिया है, 1 छोटा चम्मच जीरा है, 1 छोटा चम्मच मेथी है, 4 लौंग हैं, आधी छोटी चम्मच के करीब गोल मिर्च है, 2 टुकड़ा दालचीनी का है, 2 छोटी इलायची है और 2 लाल मिर्च है। कढ़ाई गर्म हो गई है। अब हम इसमें मेथी डालेंगे और इसे 10 से 12 सेकंड के लिए रोस्ट करेंगे। अब हम इसमें सारे मसाले ऐड करेंगे और तब तक रोस्ट करेंगे जब तक कि इसमें से अच्छी खुशबू नहीं आने लगती है। मसालों से अच्छी खुशबू आ रही है। लगभग 1.5 मिनट का समय लगा है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे और इसे एक प्लेट में निकालेंगे और ठंडा होने देंगे। जब तक मसाले ठंडे हो रहे हैं तब तक हम आंवले को चेक कर लेते हैं। अब हम कुकर का ढक्कन खोलेंगे। आप देख सकते हैं आंवले को दबाने पर इसकी कलियां बहुत ही आसानी से निकल जा रही है। आंवला अच्छे से पक गया है। इससे ज़्यादा भी पक जाए तो भी कोई टेंशन वाली बात नहीं है, क्योंकि हमें इसे ग्राइंड करना है। अब हम सारे आंवले को निकाल लेंगे। इसके पानी को हमें फेंकना नहीं है। आंवला ग्राइंड करते समय हमें इसकी ज़रूरत पड़ेगी, इसलिए हम इसे साइड में रख देते हैं। अब हम सारे आंवले की कलियों को निकाल देंगे और इसके बीज को हटा देंगे। आप देख सकते हैं सारे आंवले की कलियों को मैंने निकाल लिया है। अब हम एक ग्राइंडर जार लेंगे और उसमें आंवले की कलियों को डालेंगे और जिस पानी में हमने आंवले को उबाला था उसमें से 1 कप के लगभग पानी डालकर इसे ग्राइंड करेंगे। आंवले को मैंने ग्राइंड कर लिया है। अब हम इसे साइड में रखेंगे। अब हम सबसे छोटा वाला जार लेंगे और सारे रोस्ट किए हुए मसाले डालकर इसे भी ग्राइंड कर लेंगे। मसाले ग्राइंड हो गए हैं। अब हम इसे साइड में रखेंगे और गैस का फ्लेम ऑन करेंगे। कढ़ाई गर्म हो गई है। अब हम इसमें 2 बड़े चम्मच के करीब सरसों का तेल ऐड करेंगे। तेल गरम हो गया है। अब हम इसमें 1/4 छोटी चम्मच के करीब हींग ऐड करेंगे और 15 से 20 सेकंड के लिए इसे चलाएंगे। अब हम इसमें ग्राइंड किया हुआ आंवले का पेस्ट ऐड करेंगे और इसे एक किलो गुड़ लिया है, जिसको मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ लिया है ताकि ये जल्दी से मेल्ट हो जाए। अब हम इसे ऐड करेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। गैस का फ्लेम हम मीडियम रखेंगे और बिना ढके इसे बीच बीच में चलाते हुए पकाएंगे। फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। आपके एक लाइक और सब्सक्राइब करने से मुझे नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए हौसला मिलता है। आप देख सकते हैं गुड़ मेल्ट होने लगा है और इसके कलर भी डार्क होने लगे हैं। गुड़ पूरी तरह से मेल्ट हो गया है।
अब हम इसे ढककर बीच बीच में चलाते हुए गाढ़ा होने तक पकाएंगे, वरना इसके छींटे से हम जल भी सकते हैं। अब हम इसमें ग्राइंड किए हुए मसाले ऐड करेंगे और इसे मिक्स करेंगे। 1 छोटा चम्मच के करीब प्लेन नमक ऐड करेंगे। 1 छोटा चम्मच के करीब हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और इसे मिक्स करेंगे। 2 छोटा चम्मच के करीब लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे। जब आंवला पाक बनकर तैयार होता है तो ये बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इस सर्दी से ज़रूर बनाइए, आपके साथ साथ आपके बच्चे भी इसे बहुत ही पसंद करेंगे। अब हम 1 छोटा चम्मच के करीब काला नमक ऐड करेंगे। ये चटनी की मेन इंग्रेडिएंट्स है, इससे इसका स्वाद बहुत ही बढ़ जाता है। चटनी पहले से काफ़ी गाढ़ी हो गई है। ये रेडी हुई है या नहीं, इसे हम 2 तरीके से चेक कर सकते हैं। पहला तरीका ये है कि जब भी हम स्पैचुला या चम्मच से गिराएं तो ये थक्के जैसे गिरे, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। दूसरा तरीका ये है कि हम एक प्लेट लेंगे, उसमें 1 से 2 चम्मच के करीब चटनी डालेंगे। आप देख सकते हैं ये ऊपर से नीचे की तरफ एक साथ आ रही है, इसमें पानी बिल्कुल ही नहीं है। यही इसकी पहचान है कि चटनी हमारी रेडी हो गई है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे। इसे ठंडा होने के बाद आप किसी भी एयर टाइट कंटेनर में भर कर रखें। ये 1 महीने तक बिल्कुल ही ख़राब नहीं होती है। फ्रिज में रखकर इसे 2 से 3 महीने तक खाया जा सकता है। इसे रोटी, पूरी, पराठे के साथ सर्व कर सकते हैं। आप भी इसे ज़रूर बनाएं और कमेंट करके बताएं कि आपकी चटनी कैसी बनी थी। थैंक यू।